उपकूल को लगी बंगोपसागर रे भूकंप राज्यर विभिन्न स्थान में भूमिकंपर झटका थरिला राजधानी विशेषकर भुवनेश्वर पुरी पारादीप बारिपदा संबलपुर अनुगुल केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर और बालेश्वर में झटका अनुभूत होइछि। रिक्टर स्केल रे तीव्रता रहितला 5.1 सकाळ 6:10 रे मृदु भूमिकंप अनुभूत होइछि। 2 रु 3 सेकेंड झटका अनुभूत होइतला। कोलकाता रे मध्य भूकंपर झटका अनुभूत होइछि। बंगोपसागर रे भूकंपर केन्द्रस्थल पारादीप ठारू भूकंपर केन्द्रस्थल रही 229 किलोमीटर पुरी ठारू 286 किलोमीटर ब्रह्मपुर 394 किलोमीटर और भुवनेश्वर भूकंपर केन्द्रस्थल दूरता रही 297 किलोमीटर। भूकंपर झटका अनुभूत होबार लोक मैंने भयभीत होई बाहर को चली आसीथिले तेबे क्षयक्षति नहीं कौन सूचना मिली नहीं। बांग्लादेश रे मध्य भूकंपर झटका अनुभूत होइछि। सकाळू जस्ट उठिकी बेड रे बसतिली तो टाइमिंग हम 6:05-10 टाइमिंग हम तो सही टाइम रे 2-3 सेकेंड मैक्सिमम 2 सेकेंड माने भूमिकंप जस्ट फील कली कारण बेडटा हलिला विंडो गुड़ाक थरिला टाइप रहा तो मुझे मो घरे मो फैमिली मेंबर वाइफ फादर मदर को जनइली तो से माने फील कर पार नथिले जेहेतु कम टाइम भीतर ये तो से माने फील कर पारलेनी। तापर मु भाविली तो भूमिकंप पर सीरीज भूमिकंपटा हुए तो तापर किंतु सेमती किछि हेइ नथिला। तापर वर्तमान जस्ट न्यूज देखुतली तो यही जिनसटा जानि पारली। आज सकाळे हठात मु पडुथिबा बेले बेड रे बसिकी हठात किना मोर पानी बोतलटी तळको खसी पड़िला एवं मो देह हाथ थरबाक लागला बेडटा भी धरिला। मु बाहर को हठात किना बाहर के आसी देखिबा बेलको समस्त कहउचंदी जे एहा भूमिकंप होउछ बोली। मु सकाळु चा पी सारी की सोफारे एमती मोबाइल ता देखुतली हठात मोबाइल सोफाटा पूरा होलिला चलला भलिया लागला सोफाटा आ झरकाटा काचटे एते जो धर धरला मु डरी के उठी पड़ली। तापरे मु भाबली एटा की हैला अरे उठा के ठिया आइ गली। तापरे केही किछि कहूनाती देखली मु तापरे मु चुप रही गली। न्यूज देली न्यूज रे तापरे भालला जे एटा भूमिकंप बहुत डर लागला जिंदे लागला सोफाटा के पेली देला आ काच झरका के पूरा फटै देला भलिया लागला मते। अधिक आलोचना करबा संपर्क में आलोचना भूविज्ञानी डॉक्टर रतन आचार्य आम सहित जोड़ी होती। डॉक्टर आचार्य स्वागत करी आपण को आलोचना को भूकंपर केन्द्रस्थल बंगोपसागर होता सूचना मिलूँ 5.1 तीव्रतार ये भूकंप कौन सब क्षयक्षति आकलन करें जदिव विस्तृत रिपोर्ट बर्तमान पर्यंत आसीना। देखो जदि आम भूमिकंपर मैग्निट्यूड देखा 5.1 रिक्टर स्केल जोटा कि गोटे मॉडरेट मैग्निट्यूड अर्थक्वेक प्लस यहाँ बे ऑफ बेंगल रो सेंटर रे हेची जोटा 229 किलोमीटर डिस्टेंस फ्रॉम द कोस्टल ओडिशा बा कोस्टल इंडिया। एटी डिस्टेंस अधिक थिबा जोगु एक रे तार जो इंटेंसिटीटा कोस्टल अंचल रे पड़िया कथा सेतिकी रही नाही मात्र 2-3 सेकंड पई लोकन को भूमिकंपर झटकाटा अनुभूत हेची। आउ हमर बे ऑफ बेंगल अंचलटा जोटी अछि एटी इंडियन प्लेटटा यूरोपियन प्लेट रो कोलिजन जोगु एटा प्लेट बाउंड्री अंचल थिबा जोगु से अंचल रे विभिन्न समय रे मॉडरेट मैग्नीट्यूड और हाई मैग्नीट्यूड अर्थक्वेक देखा जाय था। जदि एटा हाई मैग्नीट्यूड अर्थक्वेक हेई थांता लाइक 6.5 किंबा 7.5 मैग्नीट्यूड अधिक मैग्नीट्यूड अर्थक्वेक हेई थांता एई जगह रे सुनामी रो भी आशंका थांता। मात्र जेहेतु एटा 5.1 रिक्टर स्केल रे हेची एठी सुनामी रो संभावना कम अछि। मात्र कोस्टल अंचल बा तटवर्ती अंचल लोक मान को एथिरे झटका अनुभूत हेची। एथिरे धन जीवन हानि रो संभावना बहुत कम केवल झटकाटी अनुभूत होबो प्लस आ परे जदि किछि आफ्टर शॉक्स भी आसिला ता द्वारा मध्य कोस्टल पोर्शन रे लोक ताकू अनुभव करि परिबे। मात्र सेमति किछि डिस्ट्रक्शन रो कि घर भांगिबा किंबा कोनोसी खुंट उपुड़ी पड़िबा जोटा सीवियर अर्थक्वेक इंपैक्ट सेटा अनुभूत होबो ना। बिल्कुल धन्यवाद आपन को डॉक्टर रतन आचार्य भूविज्ञानी आम सहित जोड़ी होइथिले।